हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे काबुली चने से बहुत ही टेस्टी स्नैक्स। और इसे बनाना बहुत आसान है। चटपटा, कुरकुरा और क्रिस्पी ये बन के तैयार होता है। तो छोले तो आपने कई बार खाए होंगे, एक बार इसे भी ट्राई करिए। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने काबुली चने को रात भर के लिए भिगा दिया था। अब इसे मैंने पानी से निकाल लिया है। इसे मैं कुकर में डाल दे रही हूँ। साथ में मैंने यहाँ 1 कटोरी पानी डाल दिया है। इसे बंद करके मैं 2 सीटी लगा लूँगी। तो मैं इसे चढ़ा देती हूँ इंडक्शन पर। उसके बाद मैंने 2 सीटी से लगाकर ठंडा कर लिया है। मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इस तरीके से हमारा काबुली चना गल गया है। तो बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं गलाना, बस हल्का सा ही गलाएंगे। इसके बाद मैंने इसे पानी से निकाल कर एक बाउल में ले लिया है। अब मैंने इसमें आधा चम्मच जीरे का पाउडर, आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च और 1 चम्मच मैंने यहाँ काश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है। 2 चम्मच मैं यहाँ बेसन डाल रही हूँ। 1 चम्मच हम इसमें डालेंगे चावल का आटा। आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। 2 चम्मच हम दही लेंगे, दही ताज़ा ही लीजिएगा। तो मैंने यहाँ 2 चम्मच दही डाल दिया है। साथ में हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। और बस इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है हाथों से ही। इस तरीके से मिक्स करेंगे तो अच्छे से सब मसाले काबुली चने में लग जाएंगे। तो यहाँ देखिए, अच्छे से मैंने 1 से 2 मिनट मसल कर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अभी ये मुझे थोड़ा रूखा लग रहा है, तो मैं यहाँ 1 चम्मच के लगभग पानी डालूँगी। तो बहुत अधिक पानी मत डालिएगा, बस ये देखिए 1 से 2 चम्मच पानी डालेंगे ताकि ये अच्छे से लिपट जाए। तो यहाँ देखिए, मैंने 1 से 2 चम्मच पानी डालने के बाद वापस से इसे इस तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ देखिए, मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। तेल मैंने गरम होने के लिए रख दिया था। तो बहुत अधिक तेल हमें गरम नहीं करना है। जब तेल मीडियम गरम हो जाए तो इसमें इस तरीके से हम डाल देंगे हाथों से। कोशिश करेंगे 1 या 2 ही इस तरह गिरे। तो यहाँ देखिए, इस तरीके से मैं डाल दे रही हूँ। आसानी से जितना आएगा एक बार में हम डाल देंगे। तो यहाँ मैंने इस तरीके से इसे डाल दिया है। कुछ देर इसे हम ऐसे ही होने देंगे, उसके बाद ही हम इसे पलटेंगे। तो मैंने लगभग आधा मिनट के बाद इसे इस तरीके से पलट लिया है। तो ये बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, आप देख सकते हैं। इस तरह से हमें पलट लेना है और 3 से 4 मिनट इसे समय लग जाता है क्रिस्पी होने में। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ 4 से 5 कली लहसुन की। इसके साथ इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको लहसुन खाना पसंद है तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। और इसे भी डालकर हम इसके साथ ही अलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ देखिए, बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो गया है हमारा काबुली चना। बस कुछ देर इसे हमें और पका लेना है ताकि ये अच्छे से अंदर तक क्रिस्पी हो जाए। तो मैंने इसे लगभग 4 से 5 मिनट तक अलटते पलटते लाल कर लिया है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। तो मैं इस तरह की जाली में इसे निकाल रही हूँ ताकि जो भी इसमें एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। तो इस बरसात के मौसम में ये चटपटा स्नैक्स आप ज़रूर ट्राई करिएगा। छोले तो आपने कई बार खाए होंगे, लेकिन एक बार इसे भी ट्राई करिएगा। बहुत ही टेस्टी कुरकुरा ये नाश्ता बनके तैयार होता है। तो यहाँ देखिए, मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। और ऊपर से मैं थोड़ा सा यहाँ चाट मसाला डाल दे रही हूँ ताकि इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए। और इसे हम मिक्स कर लेंगे और तैयार है हमारा चटपटा कुरकुरा नाश्ता। इसे गर्मा गर्म सर्व करें। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें।